आज हम लोग बात करेंगे DeWalt कंपनी का एक पावर टूल के बारे में, जो कि एक इलेक्ट्रिकल पावर टूल है। इस पावर टूल इस तरह का बॉक्स में आपको मिल जाता है। बॉक्स काफ़ी हेवी है, जिसको आप कैरी करके कहीं भी लेके इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम लोग बॉक्स का अंदर क्या क्या है उसको देखते हैं। बॉक्स को ओपन करते हैं। ये मेन पावर टूल है, साथ में इसका बैटरी चार्जर है। इसमें कंपनी की तरफ से दो बैटरी मिलता है। बैटरी काफ़ी देखने में छोटा है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये 18 वोल्ट का है और 5 एम्पेयर है। बैटरी का पीछे एक इंडिकेटर दिया है, जहाँ पे बैटरी का चार्ज का परसेंट देख सकते हैं। इसको प्रेस करने से यहाँ पे चार्ज का परसेंट दिखाएगा, लेकिन ये शायद डेड है, मतलब डिस्चार्ज है, इसलिए चार्ज नहीं दिखा रहा है। और दूसरा जो बैटरी है ये पावर टूल के साथ ही कनेक्ट है। इस पावर टूल का मॉडल नंबर है DCF899। बैटरी को आप इस चार्जर के साथ इस तरीके से कनेक्ट करके बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। देखिए स्विच को, जो स्विच है इसको प्रेस करने से यहाँ पे एक लाइट दिया है, LED लाइट। ये अच्छा चीज़ है, जहाँ पे लाइट कम है वहाँ पे इस पावर टूल को यूज़ कर सकते हैं आप। इस जो पावर स्विच है इसको आप जितना प्रेस करेंगे उतना ही RPM में ये रोटेट करेगा। इस पावर टूल को आप क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों तरफ रोटेट कर सकते हैं इसको। देखिए ये दूसरे बैटरी का इंडिकेटर है, इसको प्रेस कर देखिए यहाँ पे इस बैटरी फुल चार्ज है। फुल चार्ज में तीनों ही इंडिकेटर यहाँ पे ऑन हो जाता है। यहाँ पे आप 3x4 का कोई भी सॉकेट लगा सकता है। यहाँ पे आसानी से लग जाता है कोई भी सॉकेट। ये जो पावर टूल है ये आपको अमेज़न में मिल जाएगा। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया है, जहाँ से इसका प्राइस और बाकी फीचर्स आप चेक कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, और कुछ भी मन में हो तो इसमें कमेंट करना। और आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। तो चलिए वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत थैंक यू।